लाइट कैमरा एक्शन। तुमसे किसने कहा कि मेरा कोई पति नहीं है? अरे मेरा खानदानी कटोरा तोड़ दिया। अच्छा, तो कल उसे मेरी सक्सेस पार्टी में लेके आना। हाँ ठीक है, अब कल मैं उसके साथ ही आऊंगी। ओए लड़की, तुमने मेरा कटोरा तोड़ दिया, अब जल्दी इसके पैसे दो। ओए बुढ़े, तू कितना ही कमा लेता है, तू मेरे साथ मेरे घर चल। ये तुम कैसी गंदी बातें कर रही हो? मैं तो तुम्हारे बाप की उम्र का हूँ। अरे नहीं, दरअसल मैं ये चाहती हूँ कि तुम मेरे पति के बाप का नाटक करो। इस काम के मैं तुम्हें पैसे भी दूंगी। ओके बेटी, तुम्हें पता है मैं 30 साल से एक्टिंग कर रहा हूँ। चलो ठीक है, कल तुम मुझे मिनी होटल में मिलना। चलती हूँ अंकल, बाय। अरे अंकल, आपके पास इतने अच्छे कपड़े कहाँ से आए? अरे बेटा, ये तो मैं किराए पर लेके आया हूँ। चलो अंकल, अब हम लोग पार्टी में चलते हैं। हाँ बेटी चलो। सॉरी दोस्तों, ट्रैफिक था इसलिए लेट हो गई। जीनी, ये तेरा पति तो बहुत बुढ़ा है। अरे नहीं बेटी, मैं तो जीनी के पति का डैड हूँ। पतिदेव थोड़े बिजी थे इसलिए नहीं आए। ओए बुड्ढे, इसे अपने बाप का होटल समझ और जल्दी से कुछ खाने के लिए ऑर्डर कर। 1 प्लेट इंग्लिश फिश, 1 प्लेट टॉड इन दी हॉल, 1 प्लेट स्कॉच एग मंगा लो। ओए बुढ़े, जो तू मंगा रहा है वो तूने कभी देखी भी नहीं होगी। तुम लोगों की इतनी हिम्मत कि तुम सब मेरे पापा को नीचा दिखा रहे हो। तुम्हारे पापा की कसम लाइक करके लाल दिल भेज दो।